मेरे घर चलो। नहीं हनुमान जी, मेरी ये नई शिकार स्वीकार करे भगवान। नहीं नहीं हनुमान जी, मेरे लकड़ी के खिलौने ले लो, मैं छोटी बच्ची क्या दूँ? हे वीर हनुमान जी, मेरी ये चुड़ैल स्वीकार करे, मैं पिशाचनी क्या दूँ भगवान आपको? और जय श्री राम। ठहरो, हे सूर्यदेव, आप मेरी उलझन दूर करें। दोनों बच्चियां मेरे लिए एक समान है, मैं किसके घर जाऊं? हे वीर हनुमान जी, आप उनके घर जाके खुशियों से भर दें जो आपकी इस वीडियो को लाइक कर, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में आपकी जयकारा कर जाए। जय श्री राम, जय हनुमान।